महमदी रसूल करीम आऊजबिल्लाफ़ान बसमिल्लर अजालत जिवामारमन आमनबिल्लिजाह وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ليس البر أن تبلوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب و يقيم الصلاه و ات الزكاه و الموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في الباسا والصراي وحين الباس اولئك الذين صدقوا و اولئك هم المتقون صدق الله مولانا العظيم मेरे अजीजो दोस्तों अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेहद करम है एहसान है कि ला पाक ने हमें दीन सीखने समझने और आमल के जज्बे से जमा फरमाया है अल्लाह ताला हम सब के आने को जमा होने को मिल बैठने को अपनी बारगाह में आला दर्जे में कबूल फरमाए, कमी कोताहियों को मुआफ़ फरमाए दो आयत करीमा तिलावत की हैं पहली जो आयत तिलावत की इसमें अल्लाह पाक ने मुशरिकीन के जोम बातिल का जवाब दिया है और दूसरी जो आयत करीमा तिलावत की इसमें यहूदियों का जवाब है पहली आयत में मुश्रकिन और कुफार वो बैतुल्ला और हुजाज की खिदमत करने को बहुत बड़ा आमल समझते थे बैतुल्ला शरीफ की खिदमत करना हजाज की खिदमत करना हाजियों को पानी पिलाना इसे बहुत ऊंचा अमल समझते थे और इसके बराबर किसी और आमल को समझने के लिए तैयार ना थे आज भी बहुत सारे लोग वो मुख्तलिफ रिफाही कामों को सब कुछ समझ लेते हैं वो कहते हैं कि भाई हम जो रिफाही कामों में लगे हुए हैं ये सबसे ऊंचा अमल है तो मुशरकिन ये ख्याल करते थे कि हु की खिदमत से ऊंचा अमल कोई नहीं सबसे ऊंचा अमल है तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि कमन आमन बिल्लाही आखिर अबिल्लाफी सबी लास्तब कि ठीक है को पानी पिलाना उनकी खिदमत करना उनकी जरूरियात को पूरा करना यह ऊंचा अमल है लेकिन ईमान से बढ़कर नहीं और अल्लाह के रास्ते में जहाज से बढ़कर नहीं एक आदमी अगर उसे ईमान हासिल नहीं है जो मर्जी कर ले उसकी कोई निकी अल्लाह के यहां कबूल नहीं है ईमान है तो फिर निकियाँ कबूल हैं फिर उसकी खिदमत कबूल हैं फिर उस को पानी पिलाना भी कबूल है फिर हराम शरीफन की ख़िदमत भी कबूल है फिर और दीगर रिफाही काम भी कबूल हैं लेकिन अगर ईमान नहीं है, तो ये सारे काम कलादम हैं बेहसीत हैं इनकी कोई हैसी नहीं दूसरी आयत जो तिलावत की इसका ताल्लुक शुरू रुको से है यहूद ये यह कहते थे कि मकदस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ना यह सबसे बड़ा अमल है और मुसलमानों पर तान करते थे कि भाई इन्हें आज तक अपने किबले का ही तयन न हो सका पहले बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ते रहे फिर बैतुलमकदस की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ने लग गए अब फिर बैतुल्लाह की तरफ मुँह करके नमाज पढ़ रहे हैं तो इस तरह से मुसलमानों पर तान करते तो अल्लाह पाक ने उनको जवाब दिया अंतु वल्लू वो जोहा सिर्फ यही नेकी नहीं है कि मशरक और मगरब की तरह मुंह कर लेना जिसको लेकर आप इतना तूफान बदतमीजी बर्पा कर रहे हैं इतना तानो तशनी कर रहे हैं सिर्फ यही यही एक नेकी नहीं है वाला किन्नल रमन आमन बिल्ला असल नेकी और इससे भी बढ़ करके नेकी वो अल्लाह पर ईमान लाना है अगर वो हासिल नहीं है तो कुछ भी नहीं है और फिर अगली आयत में जो मैंने तिलावत की इसमें अल्लाह पाक ने तीन चीजें जिक्र फ्रमाई एक तो अकायद से मुतालक जिक्र किया कि अगर किसी इंसान के अकायद ठीक नहीं हैं वो जो मर्जी कर ले उसकी सारी मेहनत रायगा अकायद की मिसाल आप क्यों समझें कि एक आदमी ने कोयटा जाना है और बैठ गया वो हैदराबाद वाली गाड़ी जितनी मेहनत से मर्जी वो सफर करे वो कोयटा नहीं पहुंचेगा हैदराबाद की तरफ जाएगा बिल्कुल इसी तरह से अकायद बुनियाद हैं अगर अकायद ठीक नहीं है तो उसकी मेहनत रायगा अकायद में फरमाया मन आमन यौमिल आखिर अल्लाह पर ईमान आखरत पर ईमान वल किताबी वन नबीन किताबों पर ईमान नबियों पर ईमान फरिश्तों पर ईमान फरमाया कि ये तो अकायद से मुतालक है कि यहूद ने नेकी सिर्फ बैतुलमकदस ही को और उस तरफ रुख करने को समझ लिया जो उससे बढ़कर के ने की है ईमान बिल्ला किताबों पर ईमान नबियों पर ईमान फरिश्तों पर ईमान आखरत पर ईमान उसको पसे पुश डाल दिया उसको पसे पुष्ट डाल करके कैसे कामयाबी हासिल होगी और फिर आगे दो चीजें जिक्र की जिनका ताल्लुक इबादत से है इबादत में एक वो इबादत जिसका ताल्लुक बरह रास्त अल्लाह से है वह अकाम नमाज कायम करना और दूसरी वो इबादत जो बंदों के जरिया से जिसका ताल्लुक अल्लाह से है यानी वो है तो इबादत लेकिन उसका ताल्लुक बंदों से है तो वो इबादत जिसका ताल्लुक बराहे रास्त अल्लाह से है और इबादात में सबसे आला दर्जे की है उसमें अल्लाह ने नमाज को जिक्र कर दिया वाक और फिर दूसरी चीज जिसका ताल्लुक बंदों के जरिया से अल्लाह से है उसमें अल्लाह पाक ने ज़कात को जिक्र कर दिया कि ज़कात से इंसानों की मुनाफे वाबस्ता है उसको जिक्र कर दिया तीसरे नंबर पर अल्लाह पाक ने मुआशरत को जिक्र किया कि सिर्फ यही नहीं यानी कामयाबी ईमान बिल्ला के साथ हासिल होगी आखरत पर ईमान रखने से हासिल होगी नबियों पर ईमान लाने से हासिल होगी फरिश्तों पर ईमान लाने से हासिल होगी आखरत पर ईमान लाने से हासिल होगी लेकिन ये इनका ताल्लुक अकायद से है आगे इबादात हैं और फिर इबादात को अल्लाह ने जिक्र करने के बाद फरमाया किशरत है जब तक माशरत ठीक नहीं होगी उस वक्त तक कामयाबी नहीं अब मुशरत में क्या है? हैत में फरमाया कि वा ज़वेल कुरबा वल यतामा, वल वबन सबील, व साइरीन व फिर र माल खर्च करना। अब जक़ात की सूरत में माल खर्च कर रहा है फरमाए सिर्फ इस पर इक्तफा ना करे तो फराइज हैं इसको तो करना ही करना है इसके अलावा भी कुछ चीजें हैं जिन्हें पूरा करना है वह आतमानबी इससे क्या होगा कि अल्लाह ताला की मोहब्बत पर माल खर्च करना और हदीश्री में आता है आप वसल्लम का इरशाद है मन अहब्बिल्ला व अब गजिल्ला व आता व मना ला कदस्तक मन ईमान जिसने अल्लाह के लिए मोहब्बत की अल्लाह के लिए गुस्सा किया अल्लाह के लिए दिया अल्लाह के लिए रोका उसका ईमान मुकम्मल हुआ और फरमाया कि माल खर्च करे उसकी मोहब्बत पर अल्लाह ताला की मोहब्बत पर उसके ताल्लुक पर इससे क्या होगा इस माल खर्च करने से अल्लाह की मोहब्बत हासिल होगी उसका कुर्ब हासिल होगा बुखल का इलाज होगा और मसारिफ़ जिक्र किए वातल माल अला हब्बी ज़विल कर्बा जो कराबतदार हैं रिश्तेदार हैं उन पर माल खर्च करें, मुसाफरों पर माल खर्च करें अगर कुछ मुसलमान कैदी हैं तो उनकी रिहाई पर माल खर्च करें उस वक्त जो कैदी होते थे वो तो वो थे जो जिहाद के लिए एलाय कलिमतल्ला के लिए उनके लिए माल खर्च करें गुलामों की आज़ादी के लिए माल खर्च करें यतामा पर मसा माल खर्च करें मसाकिन पर माल खर्च करें और साथ ही फरमाया वमुफो नबी आहदू पीजा आहदू इसका ताल्लुक भी माशरत से है दीन भी है अहदो पामान को पूरा करे तो फरमाया कि ये सारी चीजें मिलकर के असल ने की है अगर कोई आदमी ये कहे कि मैं सिर्फ बैतुलमकदस को पकड़ लूं और बाकी चीजों को छोड़ दूं तो फरमाया कि उसकी ये चीजें कबूल नहीं हैं। जब वो ईमान बिल्ला हासिल होगा इबादत की तकमील होगी मुआशरत में इंसानों के हुकूक अदा करेगा तो फरमाया कि फिर उसको सही मानों में कमाले नेकी हासिल होगी फिर उसकी मेहनत और उसकी रियाजत अल्लाह की बारगाह का में हमें काबिल कबूल होगी अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए आज भी ये कमज़ोरिये बहुत सारे हमारे तबकात में पाई जाती हैं अगर उनमें इबादत होती हैं तो अकायद ठीक नहीं होते अकायद ठीक हों इबादत हों मुआशरत सही नहीं होती खाल खाल ऐसे लोग हैं कि जिनकी इबादत भी ठीक हों जिनके अकायद भी ठीक हों और जिनकी मुआशरत भी ठीक हो अब मुआशरत में अल्लाह पाक ने एक चीज फरमाई वलबूफो नबी आहती आहदो पामान को पूरा करना अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए आज बाजारों में चले जाएं, लेन देन की लाइन में चले जाएं, कारोबारी हल्के में चले जाएं, उनके यहाँ पामान को तोड़ना वादे की खिलाफ वर्जी करना इसकी कोई हैसियत ही नहीं है इसकी कोई हैसियत ही नहीं है। कोई लगा बंदा उसूल नहीं है और इस पर खुश होते हैं मेरे अजीजों याद रखो जब तक इंसान किसी गुनाह को गुनाह न समझे उस वक़्त तक उसमें असलाह नहीं हो सकती देखो जब कोई आदमी अपने आप को बीमार समझेगा तो इलाज करेगा ना जब आदमी समझेगा कि मैं ठीक हूँ तो इलाज कहाँ से होगा जब कोई आदमी अपने आप को बीमार समझेगा तो इलाज करेगा अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए याद रखें ये जो हालात बनते हैं ना कभी बारिशें रुक गई कभी और बेदीन हुक्मरान मुसलत हो गए कभी अनाज की किल्लत हो गई कभी किसी और चीज ये हालात ऐसे नहीं होते ये हालात हमारे आमाल का नतीजा है जहारद फिलबर बहरी बीमा का सबत अन्नास माँ मुसीबत का मा सबत अन्नास तुम्हें जो भी मुसीबत पहुंचती है जो भी परेशानी पहुंच रही है वो माली हो किसी भी एतबार से हो वो तुम्हारे हाथों की कमाई है तुम्हारे अमाल का नतीजा है जैसे जमीन पर हमारे अमाल होंगे अल्लाह की तरफ से वैसे हमारे लिए फैसले होंगे अगर हमारे आमाल अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए दीन के खिलाफ होंगे इस्लाम के खिलाफ होंगे तो मेरे अजीजों फिर हालात वैसे ही होंगे आज हमारी नज़र जाहिरी इस्बात पर तो है जाहिरी चीज़ों पर तो है यूं किया तो ये हो गया यूं किया तो ये हो गया लेकिन जो इसके पीछे असल इस्बाब है अल्लाह की नाफरमानी अल्लाह के अहकाम को तोड़ना दीन इस्लाम इस्लाम की तालीमत की धजिए बखेरना यह अल्लाह तला के गजबो कहर को दावत देने के मुतारिफ है जब ऐसी चीजें होंगी तो फिर अल्लाह त हमें ऐसा उलझा देंगे कि हम उससे निकलना भी चाहेंगे तो निकल नहीं सकेंगे निकल नहीं सकेंगे और अगर हम सही मानों में दिन पर चलेंगे तो फिर कादर मुतलक हमें ज़मीन से खजाने अता फरमाएंगे ऐसी बरकतें अता फरमाएंगे तारीख इस बात की गवाह है ऐसे हालात अल्लाह पैदा कर देंगे कि आपको गली कूचों में कोई मांगने वाला नजर नहीं आएगा आप चाहेंगे लाखों रुपया लेकर के घूम फिर रहे होंगे कि हमसे कोई ये सदका कबूल कर ले कोई जक़ात कबूल कर ले कोई कबूल करने वाला नहीं होगा ताबीन तबा ताबीन के जमाने में ये हालात हुए उसके बाद भी हुए लेकिन क्या था वो जान से अल्लाह और उसके रसूल की तालीमत को पूरा करने वाले थे अकायद आमाल बाजार घर की जिंदगी बाजार की जिंदगी निजी जिंदगी इज्तमाही जिंदगी सारी की सारी रसूल वसल्लम की तालीमत के मुताबिक थी जब ऐसा होगा तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे ही फैसले होंगे अल्लाह मुझे आपको सही मानों में दीन पर चलने की तोहफी का फरमाए आप वसल्लम की तालीमात पर चलने की तोहफे का